स्वागत है आपका हमारे चैनल हेल्थ टिप्स ज्ञान इन हिंदी में। दोस्तों, मौसम में बदलाव आने के कारण खांसी, सर दर्द, गले में दर्द जैसी समस्याओं का सामना करना पड़ता है। कई बार तो ये समस्याएं जल्दी ही ठीक हो जाती हैं, परंतु कई बार काफी लंबे समय तक हमारा पीछा नहीं छोड़ती। अगर आपके बच्चे को काफी लंबे टाइम तक खांसी और जुकाम की समस्या रहती है, तो आप इनमें से बताए गए नुस्खों का प्रयोग करके उनकी इन समस्याओं को बहुत जल्दी से, बहुत तेजी से ठीक कर सकते हैं। आज मैं आपको सर दर्द, गले का दर्द, खांसी और फ्लू को ठीक करने के लिए बेहद असरदार नुस्खे बताऊंगी। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। अगर आपको पसंद आए तो वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक करें और चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो दोस्तों, पहला नुस्खा है काली मिर्च। काली मिर्च के अंदर एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज पाई जाती हैं। ब्लैक पेपर जो कि सर्दी, जुकाम के इन्फेक्शन को तेजी से खत्म करती है। आपको 1 चम्मच शहद में 1 चुटकी भर काली मिर्च का पाउडर मिलाकर इसका दिन में 2 से 3 बार सेवन करना है। नंबर 2, अदरक, जिंजर। गले में दर्द हो या तेज खांसी हो या आपको फ्लू हो, जुकाम हो, तो अदरक आपके लिए सबसे ज्यादा फायदेमंद है। अदरक को कद्दूकस करके उसे 1 ग्लास पानी में उबाल लीजिए और फिर ठंडा होने के बाद दिन में 2 बार इसका सेवन कीजिए। नंबर 3, हल्दी। टर्मरिक आयुर्वेद में शरीर की शुद्धिकरण के लिए पुराने समय से इस्तेमाल किया जाता रहा है। किसी भी तरह के बुखार को, शरीर में दर्द हो, हल्दी तेजी से ठीक कर देता है। बहुत ज्यादा खांसी होने पर सुबह शाम हल्दी पाउडर को गर्म दूध के साथ मिलाकर इसका सेवन कीजिए। नंबर 4, मेथी दाना। मेथी दाना खांसी और गले के दर्द में बहुत उपयोगी होता है। मेथी दाना आपके फ्लू को भी ठीक करता है और इसके अंदर एंटीबैक्टीरियल, एंटी इंफ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज होती हैं। अगर आपको सर दर्द, खांसी लंबे टाइम तक है तो 1 ग्लास पानी में 1 चम्मच मेथी दाना को डालकर इसे 10 मिनट के लिए उबालिए और दिन भर में 2 बार इसका सेवन कीजिए। ये ना सिर्फ आपकी खांसी और सर दर्द को ठीक करेगा, बल्कि ये आपकी इम्यूनिटी यानी रोग प्रतिरोधक क्षमता को भी बढ़ा देगा। तो दोस्तों, आज के वीडियो में बताए गए नुस्खे अगर आपको पसंद आए, यूजफुल लगे, तो वीडियो के नीचे लाइक का बटन जरूर क्लिक करें। और इस वीडियो के माध्यम से मैंने जितने भी नुस्खे आपको बताए हैं, अगर आप नियमित रूप से इनका सेवन करेंगे तो बहुत कम समय में खांसी, जुकाम, फ्लू, गले का दर्द, इन्फेक्शन सभी को ठीक किया जा सकता है। तो दोस्तों, आज की ये जानकारी बस यहीं तक। अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं एक और नई जानकारी के साथ, तब तक